अस्सलाम वालेकुम भाई। ये कैरियर चिल्लर है। मॉडल इसका 30XB है। ये देखें आप, -5.7 एम्बियंट टेम्परेचर दिखा रहा है। थोड़ा लाइट की वजह से जूम करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। और ये इंटरनल एक्सटर्नल जो टेम्परेचर है कूलर का वो सही है। यहाँ पे हमारे पास जो लगा हुआ है ये एम्बियंट टेम्परेचर सेंसर है। मैं अभी इसको क्लीन करता हूँ। क्लीन करके देखते हैं कि अभी उसमें कुछ टेम्परेचर हाई होता है या नहीं होता। इसमें क्लीन करने से ये फ़ायदा होगा कि उसका जो डस्ट है ऊपर, उससे उसका टेम्परेचर सेंस सही करेगा। और रब करने से ये होगा कि उसका टेम्परेचर हाई हो जाएगा। हम चेक कर सकते हैं। इसका 10 नंबर है जो उसमें दिखा रहा है अपना लाइन में। और ये हम चेक कर सकते हैं कि जो सेंसर का कितना नंबर है। और बोर्ड में हम चेक करते हैं कि बोर्ड में उसका जो नंबर है उसी के हिसाब से हम उसको उसका ट्रेस आउट करते हैं लाइन को। तो अभी इसका पैनल खोल दिया मैंने। पावर इसकी ऑन है। पैनल इसका खोल दिया है। और ये सामने हमारे इलेक्ट्रिकल पूरा पैनल है। और जो लेफ़्ट साइड है ये इसका सर्किट ए है। और राइट साइड में सर्किट बी है। तो आप देख रहे हैं कि नीचे जो है इसका SIOB लगा हुआ है। और फैन कॉन्टेक्टर, मैग्नेट कॉन्टेक्टर कंप्रेसर के। और फैन के जो है ना ये अपने कॉन्टेक्टर हैं। ये राइट साइड में बी सर्किट है। तो हमारे पास जो जर्नल इन्फॉर्मेशन है, मतलब जो इसके पैरामीटर्स आ रहे होते हैं इंटरनल एक्सटर्नल एम्बिएंट टेम्परेचर इसके कूलर के, वो हमें लेफ़्ट साइड में ए सर्किट में दिखा रहा होता है। यहाँ पे हम इसको जो है ना पहले स्टॉप करेंगे। स्टॉप करने के बाद हम उस पर जो है काम करेंगे अभी। क्योंकि जब हम उसको निकालेंगे ना सेंसर को, तो वो अलार्म जनरेट करेगा। इसलिए मैंने इसको पहले शट डाउन कर दिया। और इसका जो पैनल है वो हम इसको खोल देंगे। इसका जो कवर है ऊपर सेफ्टी कवर है। इसका जो बोर्ड है ऐसा ही वो भी नीचे लगा हुआ है। और सर्विस करते हुए आपने इसको केयर से सर्विस करना है, क्योंकि पानी जो है वो पैनल में चला जाता है। इतनी वो वाटर प्रूफिंग जो है ना इसकी अच्छी नहीं है। आप थोड़ा सा भी ऊपर पानी मारेंगे कॉइल को तो ये नीचे चला जाता है पैनल में। और चिलर सर्विस करने से पहले आपने उसको अच्छी तरह जो है चेक करना है पैनल को। और इसको अच्छी तरह जो है ड्राई करना है ब्लोअर से और ब्रश से और कपड़े से। उसके बाद आपने इसकी पावर ऑन करनी है। नहीं तो ये जो है ये ख़राब हो जाता है इसका बोर्ड। अगर आप पावर ऑन करेंगे थोड़ा सा भी मॉइस्चर होगा तो वो शॉर्ट सर्किट की वजह से ख़राब हो जाता है। और ये हमारे पास जो है इसका पूरा बोर्ड है। ये इसका पूरा एरिया जो सर्विस किया हुआ है ना, देखें अब ये अंदर पानी आया हुआ है, क्योंकि ये सर्विस करने के बाद जो है इसको अच्छी तरह क्लीन नहीं किया। इसकी वजह से ये पूरा पैनल जो है रस्टी है। रस्टी होने की वजह से इसको आप सर्विस करने के टाइम में आपने इसके पैनल को और कॉन्टैक्ट पॉइंट को भी अच्छी तरह सर्विस करना होता है, क्योंकि इसमें जो डस्ट जाती है उससे वो लॉस ऑफ कम्युनिकेशन और जो आपके पैरामीटर्स आ रहे होते हैं उसको वेरी करता है। अभी इसका जो -5.6 आ रहा है ये एम्बियंट टेम्परेचर शो कर रहा है। और ये काफ़ी लो है, मतलब इतना एम्बियंट टेम्परेचर है नहीं है। नहीं तो माइनस में जाता है टेम्परेचर। तो ये गलत दिखा रहा है। इसलिए कि इसका जो सर्विस के बाद और सम टाइम, क्योंकि फ़ैन चल रहे होते हैं और एयर सर्कुलेशन हो रही होती है और डस्ट आती है उस पर कॉन्टैक्ट पॉइंट पे। तो आप ये देखें इसका जो टेम्परेचर है ये इन आउट का टेम्परेचर सही दिखा रहा है। और एम्बियंट टेम्परेचर जो है वो अभी भी माइनस में ही दिखा रहा है। और जो ये स्टॉपिंग जा रहा है चिलर जो है ये पूरा शट डाउन होगा। उसके बाद हम इसको खोलेंगे। तो अभी जो है ये चिलर अभी शट डाउन हो रहा है, तो फुल स्टॉप हो जाएगा। उसके बाद हमने इसको खोलना है। ये इसका कवर हमने खोल लिया हुआ है। ये इसका पैनल है, इसका प्लास्टिक कवर है। प्लास्टिक कवर में भी काफ़ी कचरा है।
अब देख रहे हैं, अभी जो हमने नंबर देखा था वो 10 था, तो यहाँ पे इस बोर्ड में भी आपने 10 नंबर देखना है और उसको निकाल के हमने उसको थोड़ा साफ करना है, पुश करना है उसके कॉन्टेक्ट पॉइंट को, वायर्स को, और फिर ट्राई करना है कि वो सही होता है या नहीं होता। अगर आपके पास CRC है तो CRC से आपने उसको क्लीन कर लेना है। तो अभी ये इसका नंबर है जी, ये आप देख रहे हैं, उसके ऊपर 10 नंबर है। तो ये देखा आपने 10 नंबर है, और जैक जो मैंने इसका रिमूव कर दिया। अभी मेरे पास इस टाइम CRC नहीं है, तो हम इसको ऐसे ही ट्राई करेंगे। इसका जो लुकिंग लाइक तो ठीक लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा डस्ट आने की वजह से जो पैरामीटर्स हैं वो आउट दे रहा है। अभी वेरीफाई करने के लिए मैंने उसको चेक करना है कि हमने निकाल दिया टोटल, तो -40 आता है नॉर्मली। तो ये देखें आप, ये एम्बियंट टेम्परेचर -40 आ रहा है। ये देखें, एम्बियंट टेम्परेचर -40 है, और इसका जो जैक है वो बाहर निकला हुआ है। अभी जैक दोबारा लगा के हम इसको चेक करते हैं। आपने जैक लगा के टेस्टर के साथ उसको जो है नॉर्मली पुश करना है कि वो उसके ऊपर बैठ जाए। और ये जो है इसका थोड़ा सा लूज है, थोड़ा सा और टाइट कर लेते हैं। क्योंकि प्रेस करने से वो दोबारा जो है ना बाहर आ जाता है। अभी इसका हमने चेक करना है। तो अभी ये देखें, इसका जो टेम्परेचर है वो भी सही हो गया। तो इस तरह आपने इसकी जो कोई भी अलार्म है उसको पहले पैरामीटर्स देखने हैं, उसके बाद उसके ऊपर काम करना है और उसको करना है, क्लियर करना है। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं एक नई वीडियो में।